everyone, બધું alright છે? Hey, Martin, having martini. Hi, how are you? Good. એ માર્ગરેટ સોસેજને શક્કરપારા ઘુમાવો ને. એ હિતેશ. બધું સારું છે. हेलो આ તારું લેટેસ્ટ. આ ભગવાનની મહેરબાની છે હા? अरे बटूक मेरे दोस्त यार तेरे ये सक्सेस देख के आज मैं बड़ा खुश हूँ यार। अरे इंसान को हमेशा खुश ही होना चाहिए। गंभीर तो गौतम भी है। अरे खुश तो मैं हूँ कि आज जीडीएस शिपिंग के नए ब्रांच के ओपनिंग में तू अकेला नहीं आया, अपने बीवी और अपने बच्चों को भी लेके आया। इन लोगों को क्यों लेके आया हूँ ये बाद में बताऊंगा, पहले अपनी बेटियों को तो बुला। बुलाऊं? हाँ गंगा, जमुना, सरस्वती। जमुना सरस्वती तो ये है मालिया, मेरी जीजेएस, मेरी 3 संस्कारी ज्वेल्स। आप लोग टेबल के लिए आए हो राइट? अब टेबल के लिए आए हो मतलब आई यू कम फॉर टेबल। लिटरल ट्रांसलेशन है वो। क्या है ना, इंग्लिश माहौल में बड़े हो गए ना तो कभी कभी ये हिंदुस्तानी पर निकल आता है और ये बलता ट्रांसलेशन हो जाता है। तो बता ना मालिया, तू बोला लड़कियों को बुला, आ गई, बता। बटूक, मैं मेरे 3 बेटे हैरी, हर्ष और हल्क की शादी तेरी 3 बेटियों से करवाना चाहता हूँ यार। सोचता हूँ टर्की में उनकी मालिया, मैं इस दुनिया का पहला और आखिरी बाप हूं जो अपनी तीनों बेटियों की शादी नहीं करवाना चाहता। आई विल नेवर लेट माई डॉटर्स मैरी एनीवन एवर। अभी तुम श्राप समझो या बैड लक, आई डोंट नो, लेकिन बरसों से नहीं अरसों से मेरा परिवार इस बदकिस्मती से गुजर रहा है। शादी के 3 साल के अंदर ही मेरे मम्मी पापा स्प्लिट हो गए। मेरी डार्लिंग बीवी हेतल डिलीवरी देते हुए ऑफ हो गई। मेरी सबसे मोटी बहन हंसा, उसके हस्बैंड ने 6 महीने के अंदर ही उसको तलाक दे दिया। और मेरी चाची सरला हनीमून से आई और है मैरिज हो गया। अभी बार बार होता है तो बोलते हैं कोइंसिडेंस होता है, लेकिन हर बार होता है तो ऊपर वाला का इशारा और इस समझदार को इशारा ही काफी है यार। लेकिन बटूक, लाइफ विदाउट मैरिज एंड चिल्ड्रन, दिस इज द ट्रूथ अंकल, बिलीव अस, हम लोग बच्चा नहीं बना रहे हैं। वो बोल रही है कि वी आर नॉट किडिंग। ओ माय डार्लिंग। पॉप्स, मैरिज तो आउट ऑफ क्वेश्चन लगता है। हाउ अबाउट अ लिव इन रिलेशनशिप? क्या बोला? सुन लिया मैंने। अरे टर्की के ठरकी। अरे मेरे बेटे हल्क का मतलब अरे ये तेरा बेटा हल्क नहीं हल्का है। और तू मालिया नहीं, मेलिया है। और तू गोडाउनी नहीं, गेंडी है। इवन रिलेशन। गेट आउट, गेट हम आउट। जाएंगे कैसे? गेट आउट। वोट मत देना, स्विमिंग करके जाओ, वापस मत आना। नौकरी नीचे। Calm down. कितनी समझदार है तुम तीनों। आज तक तुमने कभी लड़कों के बारे में सोचा ही नहीं। कितनी सीधी है तुम लोग। बॉटम लाइन, इंसान को हमेशा सीधा ही होना चाहिए। उल्टा तो तारक मेहता का चश्मा भी है। Good night, Papa. इतनी जल्दी गुड नाइट? कितनी संस्कारी है मेरी बेटियां। Sir, how are the Douglers? Not like my mummy, but okay. The phone's ringing. It's a private number. Papa? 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 क्या हुआ? I have a boyfriend. What? What? बस यही रह गया ना सुनने को। मेरा तो कोई सुनता ही नहीं। मेरा तो कोई वैल्यू ही नहीं रह गया इस घर में। Papa, please try to understand. The one whom I love, वो शक्ल सूरत से ए बहुत चुप! इंसान में अक्ल होनी चाहिए। सूरत तो गुजरात में भी है, समझी क्या?
ये शादी नहीं टिकेगी, बैड लक है, श्राप है। अरे इस श्राप से तो मेरे घर की काम वालियां भी नहीं बची है, देखो तीनों विधवा है। मैं मेरा फैसला नहीं बदलेगा। पापा, काम वाली गई है। Let bygones be bygones. Right. Papa, we're not going to be happy without them. Papa, please, let's take this chance. Papa, let's be positive, you know. This broken marriage isn't death. The reason is just अरे so... रीजन कुछ और ही है। और? हाँ, अब तुम ही लोग बताओ, दुनिया का वो कौन सा बाप जो अपनी बेटियों की शादी नहीं करवाना चाहता? रीजन है, बहुत बड़ा रीजन है, लेकिन मैं तुम लोगों को वो नहीं बता सकता। क्यों? सॉरी, मगर आई लव यू। Papa, that's not fair. I think you should tell us. You have to tell I us. can't believe this. You आपको have to बताना tell us. पड़ेगा, otherwise we will get married. Yes! ये लड़कियां तो शादी करके ही रहेगी। अब क्या रीजन दूं? कैसे शादी रोकूं? कौन हेल्प करेगा मेरी? बटुक सर, you're joking. तुम हमारा सबसे पुराना कस्टमर है। Pizza for you. सालों का जान पहचान है। Be red for you. इसका मतलब ये नहीं कि ये आखिरी पास्ता आपका फैमिली एस्ट्रोलॉजर आखिरी आस्था बनेगा। पास्ता for you and for you. सुबह से लूसी मैडम का नाश्ता नहीं बना, आखिरी आस्था कहाँ से बनेगा? पास्ता, ये मेरी बेटियों की जिंदगी का सवाल है। तेरे को आखिरी पास्ता और लंदन रास्ता का और फ्रेंचाइजी खोलेगा क्या नहीं? It's just like the McDonald's. तो आई विल हेल्प यू ना। बस तू मेरी बेटियों के पास जा, आखिरी आस्था बन के शुद्ध हिंदी में 4 चिल्लाने बोलकर झूठी भविष्यवाणी करके ये शादी रोक दे बस। लेकिन मतलब एक मिनट, तो मेरे पास और एक रास्ता है। कौन सा रास्ता? मामा मिया का रास्ता। मामा मिया? तुम अपना तीनों बेटी का सर्जरी करा के उनका पेट का थैली निकाल दो। वो मम्मा नहीं बनेगा तो मिया कहाँ से मिलेगा? I'm joking. पास्ता सुन, ये काम तेरे को करना ही पड़ेगा। And I'm not joking. जानना चाहती थी ना कि मैं तुम तीनों की शादी क्यों नहीं करवाना चाहता था? ये हमारे पारिवारिक ज्योतिष आखिरी आस्था। सच गलत हो सकता है, लेकिन इनकी भविष्यवाणी नहीं। बटुक पटेल की सुपुत्री गंगा पटेल का जीवन साथी जिस दिन इस घर के चौखट पर पहला कदम रखेगा, उसी क्षण इनको दिल का दौरा पड़ेगा और उनकी मृत्यु हो जाएगी। पहला कदम? You're joking. बटुक पटेल की सुपुत्री जमुना पटेल का जीवन साथी जैसे ही इनको देखेगा, उसी क्षण इनको दिल का दौरा पड़ेगा और उनकी मृत्यु हो जाएगी। देखेगा? बटुक पटेल की सुपुत्री सरस्वती पटेल का जीवन साथी जैसे ही इनको पुकारेगा, उसी क्षण इनको दिल का दौरा पड़ेगा और उनकी मृत्यु हो जाएगी। पुकारेगा? No. यस, बटुक पटेल की चौथी ये हो गया ना, उधर कोई नहीं। सामरू, अभी आस्था में आप ही बताओ कि इन लड़कियों के लिए कहां से ऐसे लड़के मिलेंगे जो ये पहला बोल, पहला कदम। जाने दो, भूल जाओ। मुद्दा तो मेरे जीने और मरने का ही है ना, तो मैं ही मर जाता हूँ। इन लोग की खुशी के लिए मैं ही मर जाता हूँ। एक मिनट। हाँ, पटेल तीसरा खोल, उसमें चाकू पड़ा है। गुड बाय। ये क्या कर रहे हो? वाह, आज ये बात सिद्ध हो गई है कि प्यार के रिश्ते के सामने पिता का रिश्ता और बड़ा होता है। सही बोले आस्था जी, वैसे भी इंसान के संस्कार बड़े ही होने चाहिए। छोटा तो भीम भी है, छोटा भीम नहीं देखा? चलो आस्था, मैं आपको नाश्ता खिलाता हूँ। यम्मी, अवश्य।